Hello students, welcome to the class today. So you all know we are carrying on with this chapter, Devotional Paths to the Divine. A lot of discussions we had on some of the great saints, some of the great people who existed in our society and have done a lot, have worked a lot for the betterment of the society, removing the caste system, supporting the lower caste people, talking about equality, showing path to the people who are in distress, who are in problem. Many saints I am very impressed with, and I'm sure you also might be thinking that these saints and their interaction with the common people was so good that the people understood that these saints are the ones who can really guide them to a right path. Everybody wants support in the society. Everybody wants that there should be some people who support them in all the way and all the manner that they can. Now, when these saints were there, when these saints had worked a lot for the society, for establishment, like not only in Bhakti saints, amongst the Sufi saints also. And we have come around and we have come across some very new words. In one of my interactions with you in the online session, where you have discussed about the different saints who have helped the people to overcome the thought process. You know, kya hota tha? The kind of caste system that existed in India, it was very, very rejecting and dejecting for the Indians. They always used to think that why these kind of things are meant for the lower caste, why this caste system is taking up so much of their energy, why this caste system is putting them so much down. All these things together was so disturbing that at times people used to think that they need to think in a positive manner. Positivity khatam ho rahi thi, negativity thi. Logo ko lagta tha hum to kabhi bhi isse bahar nahi aa sakte hain. Lower caste people used to think ki bahari, matlab, every time we have to stay out of the village. People don't treat properly to us. The saints, they came up and they took up the task of relieving the people of their stress. How? They had shown them ki aap kahin bhi baith ke bhagwan ki puja kar sakte ho. You in fact really do not need to go to a temple to worship. Jahan pe ho, aap wahin pe puja karo, and God will come and God will listen to your problems. Got it? That is what is there. So in the last video, what you have seen, we have been talking about Baba Guru Nanak Dev Ji. Got it? Born in Talwandi, and now though these Baba Guru Nanak Dev Ji and his the places which were related to him, all these places are now in Pakistan, but in India the people who were following Baba Guru Nanak Dev Ji, they compiled all his teachings. Okay, all his followers have compiled all his teachings, and this book that has been written, this compilation that is there, all his teachings that are there, these are there in Guru Granth Sahib. Okay, I hope you all will be remembering. It is in Guru Granth Sahib. Many people were the followers of Baba Guru Nanak Dev Ji, especially what we have discussed in the last video, the traders, agriculturalists, artisans, craftsmen. Okay, all his followers he wanted, they should be always positive, they should be thinking about good things, and they should understand how to be together and no differentiation. Then I discussed about, we have also talked about the community kitchen where people sit together and have the food. There is no differentiation at all. Okay, and he did not say that renounce the world, dunya chhod do, bhagwan ke liye wo karo. No,
He said that God never says, God never asks you to lead the world. Everybody can worship him with the family. A person who is worshiping, he can worship himself and with his followers, with his family, wife hai, bacche hai, sab milke bhagwan ka dhyan kar sakte hai. Got it? Lekin one thing that he has insisted that they have to contribute. कुछ हिस्सा जितना भी वो कमा रहे हैं, वॉट एवर इज देयर अर्निंग, दे हैव टू गिव अ पार्ट ऑफ इट फॉर दी बेटरमेंट ऑफ द सोसाइटी, फॉर दी अपलिफ्टमेंट ऑफ द सोसाइटी. सो दीज थिंग्स आर देयर विच हैव गाइडेड द पीपल, विच हैव शोन पाथ टू द पीपल, एंड नाउ इट इज सच अ बिग ग्रुप. आई एम टॉकिंग अबाउट द सिख कम्युनिटी. एंड वो आके सेटल हुए कहाँ पे? ही सेटल्ड इन 7th सेंचुरी नियर रामदासपुर. रामदासपुर के पास इन्होंने अपने आप को सेटल किया. एंड रामदासपुर इज द ओल्ड नेम ऑफ, यस, अमृतसर. ओके. एंड वहां पे गुरुद्वारा इन्होंने बनाया, गुरुद्वारा, द प्लेस वेयर यू गो एंड मीट द गुरु, द पर्सन हु हैज शोन यू द पाथ. दैट प्लेस इज कॉल्ड एज अ गुरुद्वारा. एंड द नेम ऑफ दैट गुरुद्वारा इज हरमंदिर साहिब. क्या है? हरमंदिर साहिब. हरमंदिर, एवरीबडीज टेम्पल. ठीक है, अंडरस्टैंड. इसको टेक्निकली समझो, इसका वर्ड ओरिजिनल वे पे समझने की कोशिश करो. एंड दैट इज हरमंदिर साहिब, विच इज दी गोल्डन टेम्पल. पूरा का पूरा गोल्ड का बना हुआ है. इफ यू सी दूर से, व्हेन द सन रेज आर देयर, इट इज गिविंग अ वेरी ब्यूटिफुल लुक. ओके. इट इज सेल्फ गवर्निंग. ऐसा नहीं है कोई राजा का उसके ऊपर कब्जा नहीं है, नथिंग. द फॉलोअर्स हु वेर देयर, दे फॉलो, दे हैव सेट अप दिस टेम्पल. एंड सिख कम्युनिटी इज कॉल्ड एज अ स्टेट विद इन अ स्टेट. किंग्स रूल इज देयर, बट देन द पीपल हु आर फॉलोइंग द सिख कम्युनिटी, हु आर फॉलोइंग बाबा गुरु नानक देव जी, दे आर रनिंग देयर ओन वे ऑफ डीलिंग विद द पीपल, इंटरैक्टिंग विद द पीपल. इतना खाना बनता है, इतने लोग खाते हैं, हु इज मैनेजिंग ऑल दैट? द स्टेट इज नॉट लुकिंग दैट. दे हैव देयर ओन सिस्टम, दे हैव देयर ओन पीपल हु आर लुकिंग आफ्टर सच अ बिग सिस्टम. गॉट इट? दैट इज देयर. नाउ बीच में क्या हुआ? इन द मिडिल टाइम अ फेज हैड कम व्हेन दीज पीपल स्टार्टेड फेसिंग प्रॉब्लम्स. क्या हुआ कि द सिख कम्युनिटी विच वॉज देयर एंड विच हैड बीन ट्राइंग टू सॉल्व ऑल द थिंग्स, दे वर ट्राइंग टू कम अप टू द एक्सपेक्टेशंस ऑफ द पीपल एंड सॉर्ट आउट ऑल द प्रॉब्लम्स. क्या हुआ कि मुगल एम्परर जहांगीर वॉज देयर. नाउ वॉट हैपन, ही वॉज नॉट वेरी हैप्पी विद द वे सिख गुरु नानक देव जी एंड हिज पॉपुलैरिटी वॉज इंक्रीजिंग. तो उन्होंने कहा कि ये तो बड़ा थ्रेट है मेरे लिए, दिस इज अ पोटेंशियल थ्रेट, मतलब मेरे राजपाट को एक संकट आ रहा है. माई रूलिंग कैन बी, दीज पीपल कैन पोज अ चैलेंज. तो उन्होंने कहा कि रिमेम्बर गुरु अंगद, गुरु अर्जन देव जी. सो ही सेड कि गुरु अर्जन देव जी को जो है फांसी पे लटका दिया जाए. गुरु अर्जन देव जी शुड बी किल्ड. अब देखो यहां पे कितनी गलत चीज हो रही है. एक गुरु है जो लोगों के साथ इंटरेक्ट कर रहे हैं, इज वेरी वेरी पॉपुलर अमंग्स द पीपल. इस तरह की चीज उनके साथ करने का क्या मतलब बनता है? गॉट इट? सो जहांगीर, और उन्होंने क्यों किया ये चीज? बिकॉज वही चीज कि कहीं ऐसा नहीं हो कि सिख कम्युनिटी बिकम्स मोर पॉपुलर. सो जहांगीर ऑर्डर्ड एग्जीक्यूशन ऑफ गुरु अर्जन देव. ठीक है, उन्होंने कहा कि अर्जन देव जी को जो है मार दिया जाए.
सिख मूवमेंट, अब यहां पे क्या हुआ कि व्हेन द सिख पीपल सॉ दैट देयर कम्युनिटी इज अंडर थ्रेट, पीपल आर देयर हु आर ट्राइंग टू चैलेंज देयर एग्जिस्टेंस, तो उन्होंने क्या किया, दे सेड कि वी विल फाइट फॉर आवर सिक्योरिटी। बचना तो पड़ेगा ना, ये थोड़ी है कि किंग विल ऑर्डर एंड सारे सिख गुरु को मार दिए जाएंगे। एंड गुरुज आर सच रेवर्ड पीपल, सच रेस्पेक्टेड पीपल, गॉट इट? सो वॉट डिड दे डू, दे स्टार्टेड गेटिंग, दे स्टार्टेड मेकिंग देयर ग्रुप इन टू अ इंस्टीट्यूशन और विच इज कॉल्ड एज खालसा। ठीक है, 16 गुरु अर्जन देव वॉज किल्ड, ये भी बता दो। गुरु अर्जन देव, ये इनको कहा जाता है कि इन्होंने अपनी शहीदी दी, शहीद हो गई है कम्युनिटी के नाम के लिए, बेटरमेंट ऑफ द पीपल के लिए, ही लेड डाउन हिज लाइफ। गॉट इट? दैट इज देयर 1699 खालसा पंथ, रिमेंबर, ओके? खालसा पंथ वॉज फॉर्म्ड। खालसा पंथ वॉज फॉर्म्ड एंड हु हैज फाउंडेड दिस? खालसा पंथ वॉज फॉर्म्ड बाय गुरु गोबिंद सिंह जी, गुरु गोबिंद सिंह। टीचर्स को भी गुरु कहा जाता है, टीचर्स आर ऑल्सो कॉल्ड एज गुरु। तो इनके यहाँ पे जितने भी ऑल द पीपल हु आर कनेक्टेड विद द सिख रिलीजन, हु आर कनेक्टेड टू द गुरुद्वारा, दे ऑल एज आर कॉल्ड एज गुरु। एंड दिस सिख कम्युनिटी वॉज कॉल्ड एज खालसा पंथ। खालसा पंथ वॉज एस्टैब्लिश्ड एंड इन्होंने कहा, खालसा मीन्स द प्योर पीपल। द सिचुएशंस वेयर चेंजिंग ड्यूरिंग 16th एंड 17th सेंचुरी, सिख मूवमेंट बढ़ता चला जा रहा था एंड आइडियाज ऑफ बाबा गुरु नानक देव जी हैड ह्यूज इम्पैक्ट फ्रॉम द वेरी बिगनिंग। पीपल वेर वेरी इन्फ्लुएंस्ड बाय वॉट एवर गुरु नानक देव जी वॉज से, ठीक है? एंड गुरु नानक देव जी ऑलवेज सेड, गॉड इज वन, ही सेड वर्शिप ओनली वन गॉड, ठीक है? ही सेड वर्शिप ओनली वन गॉड, बहुत सारे भगवानों की पूजा करने की जरूरत नहीं है, जस्ट वर्शिप वन गॉड। एंड लेट मी टेल इन देयर लैंग्वेज ओनली, उन्हीं के भाषा में आपको बताती हूँ। उसको कहा जाता है एक ओमकार, एक ओमकार, एक ही भगवान है। कास्ट, क्रीड, जेंडर, इट वॉज ऑल इन वेन, सब बेकार है, सब गलत है। हाँ, आपको अगर फ्रीडम चाहिए, यू वॉन्ट टू अटेन लिबरेशन, यू वॉन्ट टू अटेन फ्रीडम, तो आप इन द ब्लेसिंग्स ऑफ गॉड इज नीडेड एंड एक्टिव लाइफ हैज टू बी देयर। इनर्ट ब्लिस, अंदर से अपने आप को जगाओ, ओके? काही ही रिजेक्टेड कास्ट सिस्टम, ये समझो, ही रिजेक्टेड कास्ट सिस्टम, गॉट इट? कोई नहीं। एंड ही सेड कि लिबरेशन, आपको फ्री होना है तो स्टेट ऑफ इनर्ट ब्लिस रादर देन परस्यूट ऑफ एक्टिव लाइफ। स्ट्रॉन्ग, देयर शुड बी स्ट्रॉन्ग सेंस ऑफ सोशल कमिटमेंट। जिस सोसाइटी में आप रह रहे हो, जिस जगह पे आप रह रहे हो, जिन लोगों के साथ रह रहे हो, फर्स्ट सर्व देम, फर्स्ट लुक फॉर देम, ओके? एंड ही सोशल कमिटमेंट मींस वही चीज है ना, कि यू आर सिटिंग इन द टेम्पल, यू आर प्रेइंग टू गॉड, सडनली समबडी कम्स, प्लीज खाना खिला दो, यू से ओ हो प्लीज अभी आई एम प्रेइंग, जस्ट गो। दिस इज अगेंस्ट द रिलीजन। जिस भगवान की आप पूजा कर रहे हैं, दैट गॉड वुड बी, पहले भी मैंने आपको कहा है, आई हैव टोल्ड अबाउट इट। तो ही सेड कि देयर शुड बी
सोशल कमिटमेंट, हमको समाज की सेवा करनी है ना, बाय सर्विंग द ह्यूमैनिटी, बाय सर्विंग द पुअर पीपल, बाय सर्विंग द मैनकाइंड, वी कैन कम आउट ऑफ आवर स्ट्रेस. हम अपने स्ट्रेस से, अपने प्रॉब्लम से बाहर आ सकते हैं. एंड ही सेड ही हैज गिवन सर्टेन टर्मिनोलॉजीज, कुछ पॉइंट्स इन्होंने दिए जिसको देख के लोगों को समझ में आया कि वो क्या कहने की कोशिश कर रहे हैं. ही सेड नाम दान, सबसे ऊपर ही यूज द टर्म्स लाइक नाम दान इंसान. समाज में अच्छा नाम करना है, ठीक है, दान करना है, दान बहुत जरूरी है. अब दान में भी क्या होता है ना, दैट यू नीड टू अंडरस्टैंड हु इज द नीडी. आजकल क्या होता है ना, दान के नाम पे द पीपल कम, ओ प्लीज गिव मी, आई एम हंग्री एंड ऑल, एंड देन दे गो एंड देन दे यूज दैट मनी फॉर सम रॉन्ग पर्पस. ये भी होता है, बट वेन यू सी ना, यू आपको दिल से आवाज आएगी कि नहीं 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 दिस पर्सन इज अ नीडी पर्सन, इसको इसके लिए कुछ करो, डू समथिंग. सो ही सेड नाम दान इंसान. इंसान जो है, द ह्यूमन बींग हु इज देयर, द पर्सन हु इज देयर, ही शुड हैव द एसेंस ऑफ हिज टीचिंग्स. एसेंस वॉज, इसका मतलब था राइट वर्शिप, ओके, वेलफेयर ऑफ अदर्स एंड प्यूरिटी ऑफ कंडक्ट. ओके, नाम दान आपको पता ही है. ओके, राइट वर्शिप, आप किस भगवान का नाम ले रहे हो, विच गॉड आर यू वर्शिपिंग. ओके, सो राइट, RIGHT, यू अंडरस्टैंड, राइट वर्शिप, सही तरीके से पूजा करना है, बस बैठ के खाली और इधर उधर की बातें नहीं. नाम दान, यू नो दान वेरी वेल. यस, दान मींस यू हैव टू डू वेलफेयर फॉर अदर्स. ये जो आप दान करते हैं ना, इट इज यूज फॉर बेटरमेंट ऑफ द पीपल एंड वेलफेयर ऑफ अदर्स. दूसरों की भलाई के लिए जो पैसा यूज हो रहा है, दैट इज दान. एंड देन इंसान मीन्स प्योरिटी ऑफ कंडक्ट, प्योरिटी ऑफ कंडक्ट. कैसे इंसान है आप, विच काइंड ऑफ ए ह्यूमन बींग यू आर, अच्छे हैं बुरे हैं, आपको डिसाइड करना है. यू नीड टू डिसाइड, गुड और बैड इज अकॉर्डिंग टू योर कंडक्ट, अकॉर्डिंग टू योर कैरेक्टर. यू नीड टू डिसाइड इट, गॉट इट. सो वेलफेयर ऑफ अदर्स, प्योरिटी ऑफ कंडक्ट, राइट वर्शिप, नाम दान इंसान का मतलब समझो कि सही नाम की पूजा करनी है. यू हैव टू रिमेंबर द गॉड विथ द राइट नेम, ये नहीं कि किसी भी. देन दान करना है एंड अच्छा इंसान बनना है. वेरी गुड टीचिंग्स चिल्ड्रन. ये मैं कहूंगी गुरु नानक ने कहा है इसलिए करो, ये नहीं कह रही हूं, बट आई एम टेलिंग दीज थिंग्स आर रियली गुड. ट्राई टू अंडरस्टैंड. समझ में हमेशा नहीं आता है, बट देन व्हेन यू आर इनटू डिस्ट्रेस, व्हेन यू आर इनटू प्रॉब्लम, तो आपको लगता है कि नहीं यार अच्छा काम करना चाहिए, बुरे काम का नतीजा बुरा ही होता है. गॉट इट. देन हिज टीचिंग्स, आज की डेट में लोग क्या कहते हैं, हिज टीचिंग्स आर डिवाइडेड इनटू थ्री कैटेगरीज. मतलब इसी को थ्री कैटेगरीज में पीपल आर फॉलोइंग. व्हाट डू दे डू, दे डू नाम जपना, ठीक है, नाम जपना, कीर्त करना, वेलफेयर ऑफ अदर्स. नाउ मतलब इन द पंजाबी लैंग्वेज इट इज कॉल्ड एज कीर्त करना. ओके, एंड देन वंद चखना, वंद चखना, ये दिस इज पंजाबी लैंग्वेज, वो लैंग्वेज उनकी लैंग्वेज में मीनिंग इसका यही है कि साथ में बैठ के राइट बिलीफ एंड वर्शिप, ऑनेस्ट लिविंग, हेल्पिंग अदर्स, ये तो हर धर्म में बताया गया है. दिस इज सेड इन एवरी रिलीजन. भगवत गीता के कुछ टीचिंग्स पढ़ो, जस्ट गो थ्रू द टीचिंग्स ऑफ भगवत गीता, सेम थिंग यू विल फाइंड देयर, यही चीज आपको वहां पे मिलेगी.
गॉट इट? तो दिस इज देयर हेल्पिंग अदर्स. तो बाबा गुरु नानक देव जी का आइडिया, व्हाट वाज एक्चुअली द आइडिया? हिज आइडिया वाज ऑफ इक्वालिटी एंड सोशल एंड पॉलिटिकल इम्प्लीकेशंस. अब इन्होंने जी इतना इक्वालिटी इक्वालिटी कहा ना, इसके वजह से थोड़ा सा उसका सोशल एंड पॉलिटिकल इम्प्लीकेशंस हुआ. सोशल एंड पॉलिटिकल इम्प्लीकेशंस मींस सम पीपल एक्सेप्टेड इट, सम पीपल रिजेक्टेड इट. उन्होंने कहा कि नहीं, एवरी टाइम इक्वालिटी के वजह से वही बात है कि द पीपल हु आर देयर इन द सोसाइटी, द पीपल हु आर फॉलोइंग द सोसाइटी, दे अंडरस्टूड कि ये तो तरीका गलत है. हम कैसे कास्ट सिस्टम, वाई कास्ट सिस्टम वोंट बी कैरिड ऑन, यू नो डिफरेंट काइंड ऑफ पीपल आर देयर इन द सोसाइटी ना. द वे आई एम थिंकिंग, द वे यू आर थिंकिंग, एवरीबडी इज नॉट थिंकिंग इन दैट मैनर. आर यू अंडरस्टैंडिंग? दैट इज वेयर द प्रॉब्लम अराइजेस. गॉट इट? So, this was all about his teachings and good teachings, good things to think about, good things to make yourself a good human being. Got it? And I'm also very impressed with the teachings of Baba Guru Nanak Dev Ji. His teachings have really inspired many people, and they do lot of daan punya. Bahut. I mean, any poor person is there, if a Punjabi person is there, if a Sikh person is there, uske paas agar madad maangne ke liye ja rahe hain, they are always ready to help. Believe me, children, I can say this because I have seen this. It happens. Many of my friends are there from this community, and it is there. Guru Nanak Dev Ji, his history of followers, the people who were following him, other religious figures, jaise Kabir Das Ji, Ravi Das Ji, Dadu, all their ideas were similar to Guru Nanak Dev Ji. हाँ, जो ये कह रहे थे गुरु नानक, वही चीजें ये भी कह रहे थे. ओके, हमने I told you now that in the beginning of the chapter only I had said that the changes that were happening in India, एक तरफ तो इंडिया में changes हो रहे थे, but other parts of the world also changes were there. बाकी के जगह पे भी काफी तेजी से बदलाव आ रहा था. What were these changes? कौन थे ये लोग जो बदलाव ला रहे थे? Who were these people? What were the changes that they were talking about? Got it? So what happened? India के बारे में तो हमने पढ़ लिया. Let's understand what was happening in Europe. Got it? What was happening in Europe? एक example समझेंगे. We will understand it with the help of an example. इन यूरोप क्या हुआ था? 16th सेंचुरी में देयर वाज रिफॉर्म गोइंग ऑन. 16th सेंचुरी की बात कर रहे हैं, जिस समय गुरु नानक देव जी हमारे यहां पे थे. 16th सेंचुरी में दिस वी हैड फाउंड दैट देयर वाज मार्टिन ल्यूदर रिलीजियस फॉर्मेट. मतलब यूरोप में भी क्या था, द पीपल वेयर सिक एंड टायर्ड ऑफ द चर्च एंड इट्स प्रैक्टिसेस. वो हमेशा दे वेर वेरी स्मार्ट पीपल एंड दे यूज टू आई मीन क्रिटिसाइज. देर वेर मेनी पीपल जो कि जैसे हमारे यहाँ मंदिरों में पुजारी थे, एंड कास्ट सिस्टम वॉज देयर अमंग्स द इस्लाम ऑल्सो, शरियत वॉज देयर. मेनी पीपल हु वेर नॉट फॉलोइंग शरियत, उनके साथ बहुत बुरा बिहेव होता था. तो क्रिश्चियनिटी में क्या है, लॉट ऑफ चेंजेस वेयर ब्रॉट. हमारे यहाँ पे भी यू नो ऑल दीज रिलीजियस लीडर्स हु वर देयर इन द सेम वे. रिलीजियस लीडर तो नहीं कहूंगी, बट ही वॉज अ पर्सन हु हैड शोन करेक्ट पाथ टू द क्रिश्चियन पीपल, एंड द नेम वॉज क्या नाम था, मार्टिन ल्यूदर. यू शुड नो अबाउट मार्टिन ल्यूदर. कब थे ये? ही वॉज फ्रॉम 1486. काफी काम किया इन्होंने. ही फेल्ट कि ये जो कैथोलिक चर्च इज देयर ना, चर्च है वहां पे, वॉट एवर इज हैपनिंग अभी क्या है कि दैट ही सेड दैट टीचिंग्स इन चर्च
इज अगेंस्ट बाइबल. होली बुक ऑफ द क्रिश्चियन पीपल इज बाइबल. उन्होंने कहा बाइबल में कहीं भी ये नहीं लिखा हुआ है दैट टैक्सेस देना है, पैसा देना है. लेकिन चर्च में हमेशा कहा जाता था भगवान की सेवा करने के लिए पैसे दो. वहां पे जो चर्च में द प्रीचर्स द गुरुज हु वर देयर इन द चर्च हु आर आल्सो कॉल्ड एज फादर. ठीक है, चर्च में जो होते हैं, आप कभी चर्च पता नहीं गए हो कि नहीं गए हो, चर्च है हमारे यहाँ पे, कभी वी कैन गो. तो ही सेड ही एनकरेज द यूज ऑफ द लैंग्वेज ऑफ ऑर्डिनरी पीपल रादर देन लैटिन. ही सेड कि ही वो नॉर्मल लैंग्वेज में लोगों को उन्होंने समझाया दैट हाउ चेंजेस आर हैपनिंग एंड व्हाई शुड वी ब्लाइंडली फॉलो बाइबल. बाइबल है, नो डाउट बाइबल इज देयर, नो डाउट इट इज द मोस्ट रेस्पेक्टेड स्क्रिप्चर सबसे ज्यादा. एंड ही यूज द लैंग्वेज, वही बात है कि आम आदमी की भाषा में जब उनको समझाया जाता है, when the people get explanation in their language in a very simple manner, to people understand, logon ko samajh mein aata hai. And he is the one who translated Bible into German. Okay, he translated Bible into German language. And he encouraged the use of ordinary language of ordinary people. And Luther opposed, he said that whatever is happening, the practice of indulgence or making donations to the church. He उन्होंने कहा कि church में why should we donate so much to the church? गुरु नानक ने ये नहीं कहा ना कि गुरुद्वारा में पैसा दो. He is saying कि spend the money for the betterment of the people. अगर गुरु नानक देव जी कहते कि अरे लगा लो मेरे को पैसे दो, प्लीज गिव इट, सबमिट इट इन द गुरुद्वारा, व्हाट इज हैपनिंग टू ऑल दिस मनी. ठीक है, सो ही द चर्च यूज्ड टू से सबमिट मनी इन द चर्च, आपको आपके पाप से छुटकारा मिल जाएगा. ऐसा होता है क्या? मनी से हाउ कैन एनीबॉडी बी फ्री फ्रॉम द सिन? पाप से छुटकारा कैसे मिल सकता है पैसे के थ्रू? प्रैक्टिकली इट्स नॉट पॉसिबल. ये है ही नहीं. So his writings which were there and printing press was there. Many Protestant Christian sects were there. They traced their origin. Wo Protestant, inhone ek, he founded a new group. Pehle kya tha? Among the Christians, there is one group. Theek hai? He founded a new group called Protestant. Protest का मतलब पता है आपको? हाँ, जब आप किसी के खिलाफ आप आवाज उठाते हो. So he found a group called Protestant. Got it? That was his power. और किस तरह से उन्होंने किया, I'll show it to you in the book. बुक में दिखाती हूँ. So students, just now we discussed about Baba Guru Nanak Dev Ji. We have completed the chapter today. Some points that I wanted to show you from the book. That is what I have. I am just referring to the book. Now, what we have discussed, although I have marked it, I have told it on the board. Just see, here it is mentioned, Naam, Daan, Insaan. टीचिंग के लिए नाम, दान और इंसान, इन सारे टर्मिनोलॉजीज का इस्तेमाल किया था बाबा गुरु नानक देव जी. राइट वर्शिप, वेलफेयर ऑफ अदर्स, प्योरिटी ऑफ कंडक्ट. एंड अब क्या है, अब इनकी टीचिंग को हम क्या कहते हैं? वी कॉल इट एज नाम जपना, कीरत करना, वंद चखना. वंद चखना, चखते क्या है? खाना चखते हैं ना. यस, दैट इज देयर. वंद चखना मीन सारे लोग एक साथ खाना खाएंगे. ओके, सो द नाउ स्टूडेंट्स, नाम, दान एंड इंसान, ये आपको हमने आज समझाया.
बाबा गुरु नानक देव जी एंड हैंड हिज टीचिंग्स आर वेरी इंपॉर्टेंट. आई एम एंडिंग दिस वीडियो विद अ स्टेटमेंट दैट वॉट एवर बाबा गुरु नानक देव जी हैज सेड प्लीज़ फॉलो दैट, ट्राई टू फॉलो दैट. चिल्ड्रन, अच्छी चीज़ सीखना हमेशा अच्छा होता है. एंड ही हैज़ गिवन अ लॉट ऑफ इंसाइट, अ लॉट ऑफ गुड टीचिंग्स एंड लॉट ऑफ गुड मैसेज टू द होल वर्ल्ड. सो मार्टिन ल्यूथर के बारे में भी हमने पढ़ा, हाउ ही हैड चेंज्ड द क्रिश्चियन रिलीजन. यहाँ पे देखो टाइटल पेज ऑफ द जर्मन बाइबल, इन्होंने नई बाइबल लिखी. मार्टिन ल्यूथर ने नई बाइबल जो है उसको ट्रांसलेट किया इन जर्मन लैंग्वेज. एंड दिस इज़ वन पिक्चर, ओरिजिनल पिक्चर आपको दिखाया जा रहा है. मतलब सोचो 400 साल से ये बुक कहीं ना कहीं पे रखी हुई है. गॉट इट, इन सम म्यूजियम और समवेयर आर्काइव. तो प्लीज़ गो थ्रू इट चिल्ड्रेन वंस, एंड वी विल बी डिस्कसिंग द क्वेश्चन आंसर्स इन द नेक्स्ट क्लास चिल्ड्रेन, एंड वी विल बी स्टार्टिंग द न्यू चैप्टर. ठीक है, थैंक यू सो मच चिल्ड्रेन एंड ऑल द बेस्ट टू यू.